1200 वर्ष पुराना जैन मंदिर बटुक भैरू जी का मंदिर ओस्त्रा के अंदर 1200 साल पुराना मंदिर है। पार्श्वनाथ जैन मंदिर, श्वेतांबर जैन मंदिर, बटुक भैरू जी का मंदिर पहाड़ियों के बीच में ओस्त्रा जी गांव के अंदर बसा हुआ पुराना मंदिर 1200 वर्ष पुराना। ये देखो सामने दिख रहा है। धर्मशाला है। वो तो अभी आएगा खाना खाने, अभी आ रहा है। धर्मशाला भोजनशाला है, बहुत अच्छी धर्म भोजनशाला, साफ सुथरी। ये गार्डन के पास पार्किंग है इधर गाड़ी की। इनोवा गाड़ी पार्क की हुई है ओम जी शाग साहब की। बहुत सुंदर गार्डन, नज़ारा देखने के लायक मंदिर, बहुत शानदार मंदिर पहाड़ियों के बीच में। ये धर्मशाला सामने एक और ऑफिस, उसके पीछे ऑफिस भी है। बहुत शानदार लुभावना पर्यटक स्थल मंदिर, देखने के लायक। भक्तों की भीड़, अपार भीड़ होती है यहाँ पर शाम के समय। मंदिर से वापस मैं गांव के लिए रवाना होते हुए अभी गांव जाऊंगा। अभी रुदिया इनोवा गाड़ी लेकर आया था। ये मंदिर बहुत सुंदर मंदिर है, यहाँ पर देखने के लायक है। बहुत अच्छा मंदिर है, शानदार भगवान का मंदिर है। ठीक है, गार्डन भी है, एक पार्श्वनाथ भैरू सभा मंडप है। शानदार ये अपन का ऑफिस है, कार्यालय है, मुख्य द्वार है। मुख्य द्वार उद्घाटन, भावार्थी